क्या आप जानते हैं भारी भरकम जेसीबी मशीन मिट्टी खोदने के अलावा 3 ऐसे काम भी करती है जो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। सबसे पहले जेसीबी का इस्तेमाल पेड़ को काटने और छीलने के लिए भी करते हैं। इसके लिए जेसीबी के आगे एक नुकीला ब्लेड लगा देते हैं जो पनीर की तरह पेड़ को छील देती है। कई बार इनके आगे एक ऐसा कटर लगा देते हैं जो पेड़ को बीच से काट देता है और जड़ से उखाड़ देता है। दूसरा जेसीबी मशीन का इस्तेमाल बिल्डिंग या सड़क बनाते समय कंक्रीट को उठाने में भी किया जाता है, क्योंकि इसके बकेट में एक बार में काफी सारा कंक्रीट भरा जा सकता है। इसीलिए जो काम मजदूर घंटों में करते हैं उसको ये कुछ ही सेकंडों में कर देती है। कई बार तो ये कंक्रीट इस बकेट में ही सूख कर जम जाता है, जिसे दूसरी मशीन से हटाना पड़ता है। तीसरा जेसीबी मशीन का इस्तेमाल सड़क के किनारे से घास और मिट्टी को हटाने के लिए भी करते हैं। कई जगह पर जेसीबी मशीन के इस्तेमाल से मिट्टी को समतल और चिकना